हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फोनिक साउंड सिखाऊंगी। पहले इंग्लिश की बुक रीड करना बच्चों को सिखा पाना बहुत मुश्किल होता था, बट अब ऐसा नहीं है, क्योंकि अब हम बच्चे को पढ़ाते हैं फोनिक साउंड की मदद से। सबसे पहले मैं आपको समझाती हूँ फोनिक साउंड होती क्या है। हर अल्फ़ाबेट की एक साउंड होती है हिंदी में, जिसकी मदद से बच्चा बुक रीड कर पाता है। तो चलिए आज हम सिखाते हैं फोनिक साउंड, ठीक है। ए एप्पल। ए का फोनिक साउंड ए होता है, ए एप्पल। बी बॉल। सी कैट। D dog. E egg. F fish. G grapes. H hen. I igloo. igloo. आई बोलते हैं तो इसमें ई आ जाता है, आई इग्लू। जग। के काइट। एल लायन। एम मैंगो। एन नेस्ट। ओ ऑरेंज। ओ का फोनिक साउंड ओ होता है, ऑरेंज। पी पैरट। क्वीन। क्वीन। आर रैट। एस सन। टी टब। यू अम्ब्रेला। वी वैन। डब्ल्यू इसमें व और ह दोनों आता है, इसमें व और ह दोनों आता है। डब्ल्यू वॉच। एक्स इसमें क्स आता है, ये थोड़ा सा बच्चे को मुश्किल लगता है पर धीरे धीरे आ जाता है समझाने पे। एक्स रे बॉक्स। वाई याक। जेड जू।